પાણીમાંથી લઈ જવા પડ્યા દર્દીને સ્ટ્રેચર માં નાખી એમ્બ્યુલન્સ સુધી પહોંચાડતા અડધો કલાક નો સમય લાગ્યો લિંબાયત વિસ્તારમાં છાતી સમા પાણી ભરાઈ ગયા છે લિંબાયત રહેમાન નામના વ્યક્તિને છાતી માં દુખાવો ઉપાડતા સારવારની તેમને ફરજ પડી હતી ફાયર વિભાગ પાસે બોટની સુવિધા ન હોવાથી અવ્યવસ્થા સર્જાય દર્દીને સમયસર હોસ્પિટલ પહોંચાડવામાં બોટના અભાવે હાલાકી વેઠવી પડી. ਵੀ આપ દેખ રહેલ લિંબાઈટ કમિટી ખાડી વિસ્તાર હે અને યહાં પર કમસેકમ 10000 સે જ્યાદા પરિવાર જો હે પાણી મે ડૂબે હુએ હે पांच से छह फुट के ऊपर यहाँ पर पानी और पिछले अड़तालीस कलाक से यहाँ पानी भरा हुआ है सर प्रशासन द्वारा तो अभी तक अड़तालीस कलाक में हमको कोई भी मदद नहीं मिली है लोगों तक खाने पीने की सुविधा नहीं है और कोई भी जात का हमको यहाँ पर सुविधा जो एक नैतिकता धोरण जो भी सुविधा मिलनी चाहिए वो सुविधा अभी तक सूरत महानगर पालिका की तरफ से हमको नहीं मिली है सर मैंने बताया आपको कि दस हजार से ज्यादा परिवार यहाँ पर फंसे हुए और पांच फुट से ज्यादा पानी फिलहाल अंदर है सर एक पेशेंट जो फुलवाड़ी विस्तार है सर तीन नंबर गली में वहां पे एक पेशेंट जो सीनियर सिटीजन है वो काफी सीरियस पोजिशन में है। उनको लाने के लिए पिछले आधे घंटे से हमने फोन कर रहे हैं और प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं लेकिन अभी तक हमको एक बोट की सुविधा भी यहाँ पर तात्कालिक नहीं मिली है फायर ब्रिगेड के मानसों ने हाथ में स्ट्रेचर लेकर पैदल चलकर अंदर गए और पेशेंट को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं इतना जाने का टाइम और आने के टाइम में अगर पेशेंट सीरियस है और उसको कुछ हो जाता है तो इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी सर